Shaukat Ali, please pick up the phone. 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 Shaukat Ali. वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करके बताओ आपकी वीडियो को अच्छा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा है, फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको रिंगटोन पसंद आई है, अगर आप भी ऐसा कौन सा रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हमसे कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से इसे जल्दी डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद वाले का आता है फिर ऑल को सेलेक्ट कर लेना। देखो उसका कुछ फायदा रहता है कि जब हम वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है, यानी कि अगर मैं सरल आसान बताऊँ तो आपको पता चल जाता है कि हाँ भाई